तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो बता रहे हैं, देख सकते हैं हम लोग कहाँ जा रहे हैं। तो आप गेस करिए ये कौन सा जगह है, दिखाइए बच्चों। ये हाईटेक सिटी कहाँ पे है? हाईटेक सिटी 7 फेज। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात है, ये बात है। 7 फेज। 7 फेज देख सकते हैं। ऐसा लग रहा है कि भाई, तो गाइस देख सकते हैं हम यहीं पे रहते हैं। ए हेलो, कैसे हो? साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे देख हैं। सकते हैं वहाँ पे हमारा दुकान है। इसको पहचान है? ये हमारा कौन है? बड़े भाई। Would like to take notes. बड़े भाई है। गाइस हम अपने दुकान पे जा रहे हैं, देख सकते हैं यहाँ पे, बस यहाँ पे देख सकते हैं। एड्रेस देखिए, 100%। धप्पा गाइस देख सकते हैं क्या कर रहे हैं।